नमस्कार दोस्तों, आज मेरे पास आया है ये हीरो स्प्लेंडर जो कि आई स्मार्ट है, BS4 मॉडल है। तो इस गाड़ी में दोस्तों सेल्फ से अजीब सा एक साउंड आ रहा है। तो ये साउंड किस चीज़ से आ रहा है दोस्तों, सबसे पहले वो चीज़ देख लीजिए। आइए। तो देखा दोस्तों, सेल्फ से अजीब तरीके का एक साउंड क्रिएट हो रहा है। तो मैं दोबारा से आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, तो ये जो साउंड है ना दोस्तों, ये यहाँ से आ रहा है। तो ये जो साउंड है दोस्तों सेल्फ से आ रहा है। तो ये किस कारण से आ रहा है दोस्तों, आज का इस वीडियो में मैं आप लोगों को वो सब कुछ डिटेल्स में दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो जो है वो बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे देख रहे हैं ना सेल्फ मोटर। तो ये सेल्फ मोटर से भी आ सकता है, या फिर तो ये जो मैग्नेट कवर है दोस्तों, यहाँ पे वन वे होता है। तो इस वन वे में छोटा छोटा रोलर होता है। तो वो अगर रोलर अगर घिस जाता है तब भी ये आवाज़ आ सकता है। लेकिन सबसे पहले जो बाहर का जो चीज़ है, सबसे पहले हम लोग वही देखेंगे। ये जो सेल्फ जो है दोस्तों, ये बाहर से दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम लोग सेल्फ मोटर को ओपन कर देते हैं। सेल्फ मोटर को ओपन करने के बाद दोस्तों हम लोगों को पता चलेगा कि सेल्फ मोटर का कार्बन जो है वो अगर ख़त्म हो जाता है तब भी इस तरीके का आवाज़ आता है। तो वही चेक करना है सेल्फ मोटर को ओपन करके कि इसका कार्बन जो है ये ठीक ठाक है या फिर नहीं है। अगर सेल्फ मोटर का कार्बन हम लोगों को ठीक मिलता है तब मैग्नेट को ओपन करके यहाँ पे वन वे को हम लोग देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग सेल्फ को ओपन करते हैं। तो सेल्फ मोटर को ओपन करने के लिए दोस्तों इस टाइप का 8 mm का 2 बोल्ट आप लोगों को दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम लोग सेल्फ को ओपन कर लेते हैं। और इस साइड में सेल्फ का एक कपलर है, यहाँ पे देखिए दोस्तों। तो इस कपलर को हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो सेल्फ का मोटर जो है ना वो पूरी तरीके से बाहर आ जाएगा। ये देखिए, तो ये सेल्फ का मोटर जो है ये पूरी तरीके से बाहर आ गया है। अब सेल्फ का मोटर को ओपन करके देखते हैं तो इसमें कार्बन का मात्रा किस हद तक खराब हुआ है या फिर अच्छा है। 2 7 mm का 2 नट बोल्ट है। तो इसको सबसे पहले ओपन करना होगा। उसके बाद दोस्तों सेल्फ मोटर को ओपन करने से पहले एक चीज़ को आप लोग ध्यान ज़रूर रखिएगा। ये जो डॉट देख रहे हैं ना दोस्तों, तो ये डॉट जो है दोस्तों ये बिल्कुल यहाँ पे अलाइन होना चाहिए। अगर कोई भी मार्क आप लोगों को बॉडी में अगर दिखाई नहीं दे रहा है ना, तो आप लोग यहाँ पे एक मार्क, इस टाइप का एक मार्क आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मोटर को ओपन कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग ये जो नट है 7 mm का, इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। सेल्फ का कार्बन जो है दोस्तों वो बिल्कुल ठीक है। सेल्फ का कार्बन में कोई भी प्रॉब्लम हम लोगों को दिखाई नहीं दिया। ये जो कार्बन, ये 2 कार्बन आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं ना, ये कार्बन बिल्कुल ओके है। अगर ये कार्बन ख़त्म हो जाता है ना तो दोस्तों यहाँ तक आ जाता है कभी कभार, या फिर ये कभी कभी पूरा घिस जाता है। मतलब यहाँ पे इस टाइप का कार्बन आप लोगों को दिखाई भी नहीं देगा। और बहुत सारा रस्ट, मतलब कार्बन का ये देखिए बहुत छोटा मात्रा में कार्बन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फ्रिक्शन बहुत कम हो गया है। अब सवाल है दोस्तों, तो आवाज़ कहाँ से आ रहा है। लेकिन इसमें कार्बन ठीक होने के बावजूद इसमें और एक काम है, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। लेकिन सबसे पहले हम लोग इस आर्मेचर को थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। तो सेल्फ कार्बन को बैठाना थोड़ा सा टफ होता है और इस पर काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग जाता है कभी कभार। लेकिन मैं थोड़ा सा कोशिश करूँगा कि वीडियो कट ना करके आप लोगों को दिखाता हूँ कि सेल्फ का कार्बन को कैसे बिठाया जाता है।
ठीक है दोस्तों, काफ़ी आसान तरीके से, थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दे के इसको बैठाएंगे ना तो ये आराम से बैठ जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है। अब जो मैंने पहले आप लोगों को कहा था कि सेल्फ का कार्बन जो है वो सब कुछ ओके है, इसका मैग्नेट जो है वो भी ओके है, तो इसमें और एक काम अभी बाकी है। क्या काम बाकी है, यहाँ पे अंदर में देखिए दोस्तों, सेल्फ के अंदर में ना थोड़ा सा फ्लैश ऑन कर दो। हाँ, ये देखिए दोस्तों, सेल्फ के अंदर में ना एक बुश होता है, तो ये जो बुश है ना, इसका सरफेस पूरा बिल्कुल ड्राई हो गया है, तो इस सरफेस पे ना हम लोग थोड़ा सा ग्रीस दे देंगे। तो ग्रीस देने के बाद ये जो सेल्फ का जो ये आर्मेचर है इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद गाड़ी में लगाएंगे, फिर देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आता है। और थोड़ा सा ग्रीस दोस्तों यहाँ पे लगा देते हैं, आर्मेचर का जो एंडिंग पोजीशन है तो वहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ग्रीस लगा देंगे। ये जो मैग्नेट है ना दोस्तों, ये इतना पावरफुल मैग्नेट है, तो इसको बैठाने से पहले ये जो आर्मेचर है ना इसको खींच लेगा और कार्बन से ये जो आर्मेचर है वो डिटच हो जाएगा। तो इसका एक उपाय है दोस्तों, यहाँ पे देखिए, एक प्लस से इसका जो आर्मेचर का जो ये गियर है ना, तो इस गियर को इस टाइप से पकड़ लीजिए, तब ये आर्मेचर जो है ये बिल्कुल फिक्स्ड हो जाएगा, मतलब इतना भी हिलेगा नहीं, ज़रा सा भी ये हिलेगा नहीं, और थोड़ा सा मजबूती से इसको पकड़ के रखना होगा। और ये जो लाइन मैंने पहले आप लोगों को दिखाया था, और ये मैग्नेट पे देखिए दोस्तों, ये जो लाइन है, ये लाइन और ये लाइन बिल्कुल अलाइन होना चाहिए। सब कुछ फिटिंग हो गया है, इग्निशन को ऑन करते हैं, अब सेल्फ को थोड़ा सा यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, जो नॉइज़ आप लोगों को पहले सुनाई दे रहा था दोस्तों, ये बिल्कुल शांत हो गया है। अब मैं दोबारा से आप लोगों को सुना देता हूँ। तो देखा दोस्तों, ये जो स्प्लेंडर iSmart है, BS4 वाला मॉडल है, तो इसमें इतना भारी तरीके से इतना सेल्फ से नॉइज़ आ रहा था ना, तो बहुत लोग सोचते हैं कि इसमें इंजन से साउंड आ रहा है कि दूसरा कुछ जगह से साउंड आ रहा है। एक्चुअली में दोस्तों वो आर्मेचर जो मैंने आप लोगों को पहले दिखाया था, जहाँ पे मैंने ग्रीस यूज़ किया था, वो चलते चलते वहाँ पे कंपनी से जब सेल्फ आता है ना दोस्तों, तो वहाँ पे थोड़ा सा लुब्रिकेशन होता है, लेकिन वो बहुत दिनों तक यूज़ होते होते ना वो लुब्रिक पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है और वहाँ पे रस्टिंग का जो है वो इशू आ जाता है, तो इसलिए ये आवाज़ क्रिएट होता है। तो वहाँ पे दोस्तों अगर आप लोग थोड़ा सा ग्रीस यूज़ करेंगे तो ये जो नॉइज़ है ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। आज का ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा, ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए